हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रोनावो और आज मेरे पास ही एवस का मोटरसाइकिल डिस्क ब्रेक लॉक ये इसमें आता है। ये मैंने रेड कलर का ख़रीदा, ये ब्लैक में भी मिलता है। तो मेरा बाइक रेड एंड ब्लैक है तो मैंने इस कलर का लिया। ये इसका कवर है, ये लॉक बाइक की तरह है, देखिए आप। और ये है इसका चाबी, ऐसे आप इसे खोल सकते हो और इसे आप ऐसे लगा सकते हो। ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है, तकरीबन 1.5 किलो वेट होगा इसका। सॉलिड कास्ट मेटल का बना हुआ है। नॉर्मल जो लॉक्स आते हैं 200-300 में, वो आसानी से टूट सकता है यहाँ से। तो ये लॉक बहुत अच्छा है, इसमें इसके बारे में कुछ लिखा हुआ है। इसे मैंने कुछ दिनों तक इस्तेमाल किया, उसके बाद आपका वीडियो बना रहा हूँ। बहुत ही अच्छा लॉक है, आप इसे खरीद सकते हो। ये मुझे तकरीबन 1200 में मिला अमेज़ॉन से। इसका लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको ख़रीदना है तो आप खरीद लेना। तो आप लोग देख सकते हो ये ऐसे लगता है, और अगर आपकी बाइक की व्हील्स मूव होगा तो ये उसे ऐसे रोकेगा। तो ये आपके बाइक को चोरी होने से बचा सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना।